लंच बनाना सिखाऊंगी। ये बच्चों के लिए बहुत हेल्दी होता है। मैं सुबह सुबह उठ के नाश्ते में वही खाती हूँ। आप सब बच्चे भी मेरी तरह खाया करो और मम्मा को तंग बिल्कुल ना किया करो। कोको का लंच, फिर लेंगे मिल्क और हमें चाहिए एक कप और चाहिए एक बाउल। बस हमें ये सब चाहिए। सबसे पहले हम कप में मिल्क डालेंगे। हम मिल्क को ओवन में गरम करने के लिए रखेंगे। अब हम थोड़ी देर वेट कर लेंगे। मिल्क गर्म हो गया। अब हम मिल्क को बाउल में डालेंगे। डाल दिया। अब हम कोको का लंच डालेंगे इस मिल्क में। Mix. Ready. I love you all.